है महिंद्रा मैक्सिमो का ECM है और इसमें गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है, साथ में स्कैनर भी कनेक्ट नहीं हो रहा है, मतलब कैन कम्युनिकेशन डिस्टर्ब है, इसका कनेक्ट नहीं हो रहा है। तो इसको एक बार मैं खोलता हूँ और उसको इसके अंदर आपको मैं प्रॉब्लम दिखाता हूँ कि इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है। गाड़ी स्टार्ट भी नहीं हो रही है, साथ में कम्युनिकेशन भी नहीं हो रहा है। तो ऑलरेडी इसको रिपेयर किया हुआ था एक दो बार किसी ने, लेकिन जो अभी प्रॉब्लम मिला है वो आपके साथ मैं शेयर करता हूँ, आपको दिखाता हूँ मैं। यहाँ पे उसका पावर ऐसे ऑलरेडी रिपेयर किया हुआ है, लेकिन आपको मैं प्रॉब्लम दिखाता हूँ। यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे जो दो पिन है ना वो कट गए, फिर उसका ग्राउंड का मेन का ये सब जल गया है।